My name is Mama Sabu. Tell me about yourself. Mama Sabu. My father's name is Sayyid. I live in Bihar. From Sanam. My village name is Sanam. I am two brothers and one sister. Okay. Sir, my I am young brothers. And my qualification is 12th HS pass from West Bengal. And my next qualification is diploma automation. And sir, I am office boy job from Sivam Infra project from Kolkata. I am appeared from job, office boy. You are working now as an office boy? Yes, sir. So what is your daily routine work as an office boy? Yes, sir. I am first going to office, and first my work is clean of office. And what do you clean in the office? Some cleaner man, sir. Just sorry, okay. You want to speak right, right? Yeah, okay, sir. Sir, office cleaner man, sir. I speak for the clean of office, and next. Registration, office register, office register, HR office, and my office job is the responsibility. HR office and safety officer, and my company is a construction company. Okay. So next file transfer and email transfer and email incoming, outgoing is CV collect and scanning, documents scanning. That's okay. Is my. Okay. I just want to ask a question. Your operation manager, he wants to make a copy of one document. He wants 100 copies. Okay. He is giving the document to you to make the 100 copies. But there is no toner in the photocopy machine. So you can take only 25. Rest of the 75 you have to take photocopies and have to give to your manager within half an hour. What do you do? And 25 copies. You can take only 25 copies. Yeah. Rest of the 75 copies you have to give to the project manager within half an hour. What you will do? I'm talking to Shabuddin. Yes. Don't be tense. Okay. Sir, English, sir. I will ask you in English. You just reply whatever the possible in English. But don't be tense. Be calm. Okay. No problem. Okay, sir. Try again. There is no problem. If it is wrong, means no problem. It's a Hindi area, sir. It's a language Hindi. I know, but now where you are going to work is not a Hindi area. Yeah. So you try your level best. Okay. If it is wrong, also no problem. Okay. Okay. As you are saying that you are working in an office, it's a construction office. You have a Xerox machine there or not? Or you will do the Xerox outside? This office. Okay. This documents in this office. We need maybe 10 copies. Okay, 10 photocopy means you need a Xerox. Okay, so it is your job or any other will do? No, sir, it's your job. Your job, right? Yes, my job. So you will do it in the office. You have a machine or not? Xerox machine is there? Yes. You know how to take Xerox? Yes, sir. You know? Yes. You can take. Okay, so his question is that if your manager says for this paper, bring me 100 copies, 100 copy. Okay? Yes. After that, you started making, you got only 20 copies. 80 copies, this is machine ink finish, means toner finish. Okay. What you will do? Sir, it's my responsibility. Okay. Why? Is the link fail, sir? Yeah, ink. It's impatty, ink impatty. So, I'm call this manager, say, sir. No, send this your copies. His 25 copies is ready. Okay, that's all? Yes. So he wants 100 copies. What do you do? Sir, computer problem, sir. Scanning problem, sir. Okay.
It's no send this your copies, no scanning copies, no Xerox. No other way to bring the copy? Yes, sir. No other way? No, sir. Anyway, you have to bring the copies to give to your operation manager. Yes. Is there any way to yes. take the copies? Okay, I'll ask you in Hindi. आपका काम है ये कॉपी करके देना yes, 100 कॉपी चाहिए yes, 20 आए yes, 80 बाकी है yes, रुक गया मशीन ओके बता रहा है कि उसमें सिग्नल इंक खत्म हुआ आप क्या करेंगे उस समय मैं उसको सिस्टम को अभी वहाँ पे मतलब ये करूँगा क्या करेंगे रुक के रखूँगा मतलब वहाँ से बनाने के लिए मैं ये ट्राई करूँगा क्या अभी अर्जेंट है yes, आपका अर्जेंट है तो मैं दूसरे आधा घंटा में वो कॉपी सुनो आधा घंटा में वो कॉपी आपका मैनेजर का सब देना चाहिए ओके अभी क्या करेगा बाकी कॉपी के लिए क्या करेगा बाकी कॉपी के लिए सर हम दूसरे मशीन से नहीं तो तुरंत बुला के सर आपके मशीन में आपके जो कंपनी में आप ये काम कर रहे हैं ना वहाँ पे मशीन है या नहीं हाँ सर तो आप वहाँ पे काम नहीं कर रहे हैं मशीन काम नहीं कर रहे नहीं सर मेरा ख्याल है कि आप वो काम नहीं कर रहे या तो फोटो कॉपी नहीं करें या तो मशीन नहीं है आपके ऑफिस में या ना तो आप झूठ बोल रहे हैं कि मैं एक जगह में ऑफिस का काम कर रहा हूँ कंस्ट्रक्शन स्कैनिंग करते हैं मैं इसलिए पूछा कि अगर ऑफिस में अगर आपके पास मशीन है आप बोले कि मैं करता हूँ तो अगर मशीन रुक गया तो बाकी का काम कॉपी कैसे करना उसके लिए आपके पास में कोई जवाब नहीं है बोले अगर आप वहाँ पे काम करते हैं अगर आप फिजिकली आप जो जो बोल रहे हैं सच है तो उसका आप जवाब बहुत इजी से आसानी से दे पाते हैं सर उसको हम ट्राई देखेंगे क्यों किस कारण से नहीं हो रहा कारण सिंपली मैंने बोल दिया ना कि इंक खत्म हो गया उसमें मशीन में ऊपर बता रहा है कि इंक खत्म हो गया तब आप क्या करेंगे तो दूसरे सिस्टम से दूसरा सिस्टम नहीं आपके पास वो एक ही मशीन है मशीन एक ही जीरोक्स मशीन है क्या करेंगे तो दस मशीन तो नहीं रखते एक ऑफिस में ही होगा तो हम जाके सर अपने से अपने बड़े सुपरवाइजर से या मैनेजर से जाके बोलेंगे सर इंक खत्म हो गया प्रॉब्लम है सर इसलिए इतना कॉपी अभी हुआ है और ये कॉपी नहीं हो पा रहा है तो उसका सोल्यूशन सर बोलेंगे यही आपका आंसर है मतलब मैं बोला ना आपका मैनेजर का वो 100 कॉपी लाजिम चाहिए आधा घंटा का इससे काम चलना चाहिए नहीं तो सर नहीं आप नहीं बस आप जाके उसको बता रहे हैं कि ये ऐसा है रुक गया नहीं हो पाया इसमें काम हो जाएगा नहीं सर नहीं तो सोल्यूशन नहीं मिला ना इसका सोल्यूशन क्या है आपकी जिम्मेदारी है ना वो मशीन के साथ आप काम कर रहे थे आपने बोला कि मैं ऑफिस इंचार्ज हूँ हर चीज की मैं देखभाल करता हूँ तो जिम्मेदारी आपकी वो मैनेजर को बताएंगे तो मैनेजर क्या करेगा वो आके कॉपी तो नहीं करेगा फिर उस समय सर हमको पहले से ही देखना पड़ेगा मशीन ओपन करने से पहले सब देखना पड़ेगा स्कैनिंग करने से पहले कोई प्रॉब्लम तो नहीं है कोई ये नहीं ये सब तो ठीक है आप देख लिया मैं बोल रहा हूँ आप देख दिए सब हो गया आ गया लेकिन बाकी के 80 पेजेस कॉपी करने के लिए आप क्या करेंगे पेंडिंग है काम अभी अर्जेंट है उनको तब क्या करेंगे अगर आप ऑलरेडी काम कर रहे हो सॉल्यूशन का देखो जेरॉक्स कर रहे हो आपको मालूम है करना तो आप इजी से जवाब दे पाते हैं लेकिन ये आपको कोई बताएगा ऐसा बोलो इसमें कोई फायदा नहीं है नहीं सर सही है आप क्या कर रहे हो मुझे हमें प्रोफेशनली अभी जो ऑलरेडी काम कर रहे हो वो आपने लेने के लिए नहीं आया वहाँ पे आने के बाद आपको ट्रेनिंग मिलेगी लेकिन झूठ नहीं बोल रहे नहीं सर ठीक है आप झूठ बोला अभी नहीं सर हम काम करते हैं नहीं काम कर रहे हैं तो आपके आप सब इसलिए तो मैं आपको हिंदी में आया इसलिए ठीक है हिंदी में पूछा हूँ कि मशीन रुक गया तो आप आपके पास सॉल्यूशन होना चाहिए क्यों ऑफिस ऑफिस बॉय आप है मैनेजर क्या करेगा पेपर लेके आप क्या करेंगे बाहर से कॉपी करके लेके आएंगे या नहीं तो मशीन में आप दूसरा टोनर डालेंगे टोनर लगाएंगे ना तो फिर इंक रिफिल हो जाएगा उसकी देखभाल आप करके रखना चाहिए ना पहले से अब घर में मेहमान आ रहे हैं वही तो सर घर में मेहमान आ रहे हैं तो आप क्या करेंगे पहले उसके लिए खाने के लिए पहले से इंतजाम करेंगे या ना तो वो आने के बाद में खत्म हो गया भाई ऐसा तो नहीं बोल सकते मेहमान से सिंपल है इसलिए सर हम बोलेंगे अगर लिंक मेरा खत्म है जो भी प्रॉब्लम हो गया तो हम दूसरे जगह से या मतलब साइड से मतलब हम करा के ये कर सकते हैं सर ओके वो जवाब पहले से मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आपसे आप उसको जाके बोल देंगे मैनेजर को कि नहीं सर बताना तो जरूरी होता है सर बताना जरूरी होता है कब होता है आपको पहले से अगर मशीन में इंक खत्म हो रही है तो उसमें आपको मैसेज आएगा इंक लो करके ओके ऑफिस बॉय का ऑलरेडी मैं ये सवाल नहीं पूछता था लेकिन आप ऑलरेडी काम कर रहे हो इसलिए आपको ये पता रहेगा बोल के मैं पूछा लेकिन मुझे लग रहा है कि आप नहीं कर रहे हो नहीं सर हम लोग जैसे आप बोल रहे हैं 100 कॉपीज इतना कॉपीज दिए सब कॉपी करने के लिए मतलब सेंड करने के लिए जेक्स करने के लिए इतना नहीं मिलता सर ओनली प्राइवेट ये प्राइवेट कंपनी जो है ये प्राइवेट आपका कंपनी छोड़ो हाँ सर वही बात कंपनी में प्राइवेट हो गवर्नमेंट हो आपका प्रॉब्लम नहीं मशीन में तो
इंक तो खत्म होता होगा ना. हाँ इंक खत्म होता है तो उसके लिए सर जो बनाने के लिए जो आता है सब लिंक के लिए इंक लगाता है सर. हम लोग ऑफिस वाले में कम से कम 10-15 लड़के हैं. तो हर एक का अलग अलग काम करना पड़ेगा. ये तो बात सही है. पेट्रोल खत्म हो रहा है तो गाड़ी तो नहीं चलेगी. पेट्रोल रिफिल करना पड़ेगा तो आप उसके पहले देखभाल करते हैं. नहीं मेरे को इतनी दूर जाना है इसके पहले पेट्रोल इसमें इतना चाहिए गाड़ी का. सिंपल है क्यों ऑफिस बॉय की है मेन जिम्मेदारी मेन जिम्मेदारी यस. कॉपी करना है सर. व्हाट इज योर एजुकेशन? 12th पास ना डिप्लोमा. 12th पास. हैव यू कंप्लीटेड डिप्लोमा और व्हाट सर? ऑफिस ऑटोमेशन. ऑफिस ऑटोमेशन आप ये खोल के बताएं. गुस्सा जल्दी आता है आपको? नहीं सर. फुल एंड काम हो? यस. You have to speak in English only. There is no way to speak in Hindi. Okay. They don't know anything, okay? Sir, is my weak. I mean, kamzori meri mein ek hi hai. Sir, main English samajh leta hu. I listen to English, samajh leta hu. But sir, bolne ke liye main thoda sa. वही मैं बोल रहा हूँ. उधर वो अरबिक का वो अमेरिकन को हिंदी नहीं आता है ना. इसके लिए वो बोले ठीक करने के लिए उसको. ओके एक महीना टाइम है स्पोकन इंग्लिश जाओ. ओके सैलरी कितनी बोले हम लोग? 1000. कितने घंटे काम है दिन में? ऑफिस बॉय के लिए 10 आवर्स. महीने में कितना दिन काम है? महीने में 26 डेज. अगर आपको कोई साइट में आपको 22 डेज का काम मिला बाकी के 4 दिन आपको सुपरवाइजर से भी काम देगा करना पड़ेगा. चलो साइन कर रहे हो 26 डेज का एग्रीमेंट महीना. ठीक है यस. 1000 फिक्स्ड सैलरी. ठीक है सब मिला के वो रोटी फूड अलाउंस. उधर आने के बाद में मुझे ये नहीं बताएगा वो नहीं बताएगा ऐसा नहीं बोलो. ठीक है हर चीज़ आपको एक्सप्लेन किया बाहर भी अभी भी समझ में आ रहा है. एक्सप्लेन किया ठीक है. हर चीज़ की रिकॉर्डिंग हो रही है. ओके समझ नहीं सर ऐसा कि हम यहाँ पे ऑफिस बॉय के लिए ठीक है वहाँ पर जाने के बाद डिनर मिल गया ऐसे मिल गया. नहीं मेजरमेंट ले रहा है उसका.